हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ खम्मन। उसमें आप क्या क्या लेंगे? हम लेके बेसन, नमक, तेल, शक्कर, नींबू, मिर्ची, सोडा। नमक से शुरुआत करते हैं। ये इतनी डाटू का वाली सी मिर्ची इतनी वाली। ये अब हम डाल के पानी डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के और एक मुंह पेट बनाएंगे। ये बन गया टूथपेस्ट। अब और ये डालते घी डालेंगे। हम इसे में डालेंगे टमाटर पेस्ट और अब हम डाल के इसे में और किट्टू भी नीचे से में और बेक करेंगे। हम छोटे केक डालेंगे, पूरी आती नहीं फूलेगा। हो गया किट्टू? नहीं बनेगा। अरे मैं